लेवल 532 में। तो दो प्रकार के एग्ज़ाम कंडक्ट किए गए हैं। पहला ऐसे पोस्ट हैं जिसमें टाइपिंग टेस्ट का होना आवश्यक है, और ऐसे भी पोस्ट हैं जिसमें टाइपिंग टेस्ट नहीं आवश्यक है। तो दोनों इस बात पे डिपेंड करेगा कट ऑफ कि अगर टाइपिंग टेस्ट वाले एग्ज़ाम हैं, टाइपिंग टेस्ट वाले अगर एग्ज़ाम है तो वहाँ पे कट ऑफ थोड़ा कम जाने की संभावना है। क्योंकि वहाँ पे 8 गुना स्टूडेंट का सिलेक्शन होना है टाइपिंग टेस्ट के लिए। और नॉन टाइपिंग टेस्ट की बात की जाए तो वहाँ पे कट ऑफ थोड़ा हाई जाएगा, इससे 8 से 10 नंबर हाई जाने की संभावना है, क्योंकि यहाँ पे कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं आवश्यक है। अब बात करते हैं कि हाई कट ऑफ क्यों जाता है। जितने भी जोन हैं उसमें हाई कट ऑफ वाले जोन कौन है और लो कट ऑफ वाले जोन कौन है, आप खुद डिसाइड करेंगे, क्योंकि हाई कट ऑफ वहीं जा सकता है जहां कंपटीशन लेवल हाई हो, मींस कि ज़्यादा फॉर्म फिलअप किए गए हों। दूसरी चीज़, अगर वैकेंसी क्या हो, कम हो, वैकेंसी क्या हो, कम हो, और कंपटीशन लेवल हाई हो, ज़्यादा फॉर्म अप्लाई किए गए हों, या नॉन टाइपिंग टेस्ट वाले पोस्ट हैं तो वहाँ पर भी हाई जाने का संभावना है और जाएगा ही। और लो कट ऑफ की बात करें तो कंपटीशन लेवल कम होना चाहिए, जहाँ पे फॉर्म अप्लाई कम हुआ हो। तो आप लोग वैकेंसी को देख लेंगे कि कहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा है और कहाँ कम है। आप रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट पर जा कर के थोड़ा खुद से भी एनालिसिस करिए। और लो कट ऑफ जाने का एक और रीज़न होता है कि वैकेंसी ज़्यादा हो, जिस जोन में वैकेंसी ज़्यादा होगी और लेकिन वहाँ पे फॉर्म फिलअप कम होना चाहिए, यानी कंपटीशन लेवल कम होना चाहिए। और टाइपिंग टेस्ट वाले पोस्ट में तो लो कट ऑफ जाएगी, क्योंकि 8 गुना स्टूडेंट का सिलेक्शन होना है, तो वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट वाले में कट ऑफ लो जाएगा। बात करते हैं कौन कौन से ऐसे पोस्ट हैं जहां पे टाइपिंग टेस्ट आवश्यक है और कौन कौन से ऐसे पोस्ट हैं लेवल 532 में कि जहां पे टाइपिंग टेस्ट की आवश्यकता नहीं है, ये भी जान लीजिए। तो लेवल 5 में अगर देखा जाए तो सीनियर क्लर्क में टाइपिंग टेस्ट की आवश्यकता है। दूसरी बात है, जूनियर अकाउंट्स असिस्टेंट में भी टाइपिंग टेस्ट ज़रूरी है, और सीनियर टाइम कीपर में भी टाइपिंग टेस्ट ज़रूरी है। लेवल 5 की बात हो गई। लेवल 2 की बात करें तो जूनियर क्लर्क है, अकाउंट क्लर्क है, और आपका जूनियर टाइम कीपर है, यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होना आवश्यक है। लेकिन लेवल 3 में जो कमर्शियल टिकट क्लर्क है वहाँ पे कोई भी टाइपिंग टेस्ट नहीं लिया जाएगा। बाकी नॉन टाइपिंग टेस्ट में लेवल 5 में देखा जाए तो गुड गॉड्स हेड सीनियर कमर्शियल क्लर्क है, एंड लेवल 2 में देखा जाए तो ट्रेन क्लर्क। ये ऐसे पोस्ट हैं जहाँ पे टाइपिंग टेस्ट की आवश्यकता नहीं है। तो अगर ऐसे पोस्ट हैं तो आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि कट ऑफ क्या जाएगा। पहले आपको करना क्या है, आपको वैकेंसीज को देख लेना है, किस जोन में कितनी वैकेंसी है और कितने फॉर्म फिलअप किए गए हैं। और डिफ़िकल्टी लेवल को भी ध्यान में रखिए कि एग्ज़ाम का डिफ़िकल्टी लेवल जो है काफ़ी डिफ़िकल्ट रहा है, मॉडरेट भी रहा है एग्ज़ाम। पिछली बार का अगर देखा जाए, डाटा देखा जाए कि लेवल 6 में किस प्रकार के कट ऑफ आए थे, तो मैक्सिमम देखिए 55 से लेकर के 80 के बीच में, मैक्सिमम 55 से 80 के बीच में ही कट ऑफ रहा है। अब वो कैटेगरी वाइज देखा जाए तो कैटेगरी वाइज अलग अलग कट ऑफ रहे हैं। देखा जाए तो 60 से 65% के बीच में रिजल्ट बना है। 60 से 65 आउट ऑफ 120 में 60 से 65% रिजल्ट बना है, और वही कट ऑफ रहा है। तो यहाँ पर भी 60 से 65 नहीं, आप 70 मान लीजिए कि इसी के बीच में आपका कट ऑफ होना चाहिए, और यही होने वाला है। अगर ऐसा आपने किया है तो आप नेक्स्ट लेवल टाइपिंग टेस्ट की तैयारी आप शुरू कर सकते हैं। बाकी अगर देखा जाए तो कट ऑफ की बात की जाए, लगभग अगर टाइपिंग वाले पोस्ट में देखा जाए तो टाइपिंग वाले पोस्ट में मैंने एनालिसिस किया है तो लगभग 75 से 85 मार्क्स अनरिजर्व में आएंगे, और ओबीसी में देखा जाए तो 70 से 78, एससी में देखा जाए तो 65 से 70 के बीच में, एसटी में देखा जाए तो 60 से 65 के बीच में अगर आता है तो आप सेफ जोन में हैं। और ईडब्ल्यूएस में देखा जाए तो 70 से 80 मार्क्स होने चाहिए, और पीडब्ल्यूबीडी में देखा जाए तो 60 से 70 मार्क्स होने चाहिए। एक्स सर्विसमैन में देखा जाए तो 50 से 55 के बीच में। ये बात हुई
टाइपिंग टेस्ट वाले पोस्ट जो हैं, और नॉन टाइपिंग पोस्ट में देखिए एक्स्ट्रा मार्क्स होने चाहिए। अनरिजर्व में 85 से 90 के बीच में, ओबीसी में देखा जाए तो 80 से 90 के बीच में, और एससी में देखा जाए तो 75 से 85 के बीच में होना चाहिए। सॉरी, अनरिजर्व में 85 से 90 के बीच में होना चाहिए। और एसटी में देखा जाए तो 70 से 80 के बीच में होना चाहिए। ईडब्ल्यूएस में 80 से 90 के बीच में, पीडब्ल्यूबीडी में 70 से 80 मार्क्स होने चाहिए। एक्स सर्विसमैन में 60 से 70 मार्क्स अगर आपके होते हैं तो आप नॉन टाइपिंग पोस्ट वाले जो भी हैं, कॉमर्शियल टिकट क्लर्क लेवल 3 एंड लेवल 2 में जो भी नॉन टाइपिंग पोस्ट हैं उसमें आप सिलेक्ट हो सकते हैं, कट ऑफ में आ सकते हैं। लेकिन एक बात ध्यान दीजिए, मेरिट में आने के लिए जो भी टाइपिंग टेस्ट वाले पोस्ट हैं वहाँ पे मेरिट में आने के लिए आपको जो कट ऑफ इस बार लेवल 6 का आया उससे 10 नंबर एक्स्ट्रा लेकर आना होगा, क्योंकि वहाँ पे दिक्कतें होती हैं। जो भी लोग टेस्ट देते हैं, 8 गुना लोग रहते हैं टेस्ट देने वाले, तो उसमें हाई लेवल के भी होते हैं जिनका मार्क्स ज़्यादा होता है, और लो वाले भी होते हैं जो कट ऑफ के निचले पायदान पे होते हैं, वो भी होते हैं। तो अगर इसमें कोई गारंटी नहीं है कि कौन सा व्यक्ति टाइपिंग में फेल हो जाए। अगर मैक्सिमम अधिक नंबर पाने वाले लोग अगर फेल होते हैं, तो अगर आप कम नंबर भी पाए हैं और टाइपिंग टेस्ट क्लियर किया है तो आपको हो सकता है, लेकिन चांसेस कम रहते हैं। तो आप कम से कम 8 से 10 नंबर एक्स्ट्रा रखिएगा। कहने का मतलब परसेंटेज में 75 से 80 के बीच में परसेंट 120 में लाएंगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है। आशा है दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल के बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन और नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।